हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही आसान माइक्रोवेव रेसिपीज जो टी टाइम स्नैक्स है। ऑलरेडी मैं अपने चैनल पर माइक्रोवेव रेसिपीज शेयर कर चुकी हूँ जो आप लोगों ने बहुत ही पसंद की, तो उसी सीरीज में आगे मैं ये टी टाइम रेसिपी शेयर कर रही हूँ। होप आपको ये भी पसंद आएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये बहुत ही हेल्दी और सिंपल टी टाइम स्नैक्स रेसिपीज। यहाँ पर सबसे पहली रेसिपी है मूंग दाल नमकीन। उसके लिए मैंने मूंग दाल को 3 से 4 घंटे तक भिगो दिया था और अब इसे पानी इसका निकाल के इसे हम एक किचन टॉवल के ऊपर ड्राई करेंगे ताकि इसका सारा पानी निकल जाए और ये अच्छे से ड्राई हो जाए। क्योंकि ये ड्राई रहेंगी तो इसका कुकिंग टाइम कम हो जाएगा, साथ ही क्रिस्पी बनेंगी। अगर इसमें जरा सा भी पानी रहता है तो ये उतनी क्रिस्पी नहीं बनेंगी। एक माइक्रोवेव से एक प्लेट ले लेंगे और उसमें हम थोड़ी सी अमाउंट में ये दाल लेके इसे अच्छे से फैला लेंगे। इसको हमें इस तरह फैलाना है कि ये एक दूसरे को ओवरलैप नहीं करे ताकि अच्छे से एक एक दाना कुक हो इसका। और अब इसे हम माइक्रोवेव करेंगे। यहाँ पर हम 2 मिनट्स के लिए करेंगे स्टार्टिंग में ताकि ये दाल अच्छे से ड्राई हो जाए। और एक बार करने के बाद ये देखिए दाल ड्राई हो गई, अच्छे से थोड़ी क्रिस्पी हो गई है। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बारी और ये जो नीचे का साइड है वो ऊपर आ जाए और ऊपर का साइड नीचे चला जाए। इस तरह ये चारों तरफ से अच्छे से कुक हो जाएगी। इसे दोबारा से फैला लेंगे और फिर से इसे 2 मिनट के लिए कुक करेंगे और फिर इसके बाद हल्का सा इसमें ऑयल डाल के हम इसे 2 मिनट्स और करेंगे। तो इससे हम टोटल 6 मिनट या फिर आप 8 मिनट कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि हल्का सा कच्चापन है तो। और इसे 2 मिनट्स के लिए एवरी टाइम हम करेंगे। और अब ये रेडी है तो इसमें हल्का सा हम नमक डाल देंगे गरम दाल के ऊपर ही, क्योंकि गरम होती है तो अच्छे से कोट हो जाती है सॉल्ट से। बाकी की जो नमकीन थी उसे मैं बड़ी प्लेट में मैंने इस तरह फैलाया है ताकि एक साथ ही सारी हो जाए। ये भी देखिए काफी क्रिस्प हो गई है। अभी थोड़ा सा इसमें टाइम बाकी है तो इसे दोबारा से हम इसी तरह पलट के दोबारा माइक्रोवेव करेंगे। ये डिपेंड करता है माइक्रोवेव टू माइक्रोवेव कि वो 6 मिनट ले रहा है या 8 मिनट, बट मैक्सिमम 8 या 10 मिनट्स में ये रेडी हो जाती है बिल्कुल। आप जस्ट से 2 मिनट्स के लिए लगाइएगा क्योंकि उससे पता चलता रहता है कि नमकीन हमारी कितनी क्रिस्प हुई है और कहीं से जल तो नहीं रही। और इस तरह ये भी रेडी है तो इसमें भी हमने सॉल्ट ऐड कर दिया है और सॉल्ट को अच्छे से गरम नमकीन में मिक्स करें। और अभी रेडी है, इसे एक बोल में ले लेंगे। इस तरह ये हमारा टी टाइम स्नैक्स बिल्कुल रेडी है। ये बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत पसंद आता है और ये बिल्कुल सिंपल सॉल्टेड है तो ये सभी बहुत पसंद करते हैं। अगर आप इसमें कोई और फ्लेवर डालना चाहें, चाट मसाला वगैरह, तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं और इसे गर्मा गर्म बना के सर्व कीजिए, सभी बहुत पसंद करेंगे। तो ये रेडी है नमकीन मूंग दाल, काफी क्रिस्प है। सेकंड जो रेसिपी है वो मसाला पीनट्स की है। इसके लिए मैंने यहाँ कुछ मूंगफली के दाने या पीनट्स लिए हैं, साथ ही 1 कप मैंने बेसन लिया है, रेड चिली, हल्दी, गरम मसाला, पुदीना पाउडर, चाट मसाला, नमक लिया है, साथ ही 1 स्पून मैंने लेमन जूस लिया है या नींबू का रस। सबसे पहले जो मूंगफली हमने ली है उसमें हम 2 चम्मच बेसन डाल देंगे और उसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। बाकी का बेसन हम भी रखेंगे, अगर हमें जरूरत लगेगी तो और ऐड करेंगे। साथ ही लेमन जूस और जो भी ये मसाले हमने लिए हैं उन्हें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर लेंगे। जितना भी तीखा या टैंगी आप पसंद करते हैं उस तरह का मसाला आप ऐड कर सकते हैं। और अब 1 टेबलस्पून इसमें ऑयल डालेंगे। अगर आप ऑयल स्किप करना चाहते हैं तो आप इसमें हल्का सा पानी ऐड करके इसको इस तरह मिक्स करेंगे। अभी अच्छे से कोट नहीं हुआ है तो इसमें बेसन की और जरूरत है, तो हम जितना रिक्वायरमेंट हो उतना और बेसन ऐड करके इसको अच्छे से कोट कर लेंगे। और ये देखिए मूंगफली अच्छे से कोट हो चुकी है बेसन के साथ। तो ये रेडी है। अब हमें बेक करने के लिए हम एक नॉन स्टिक की प्लेट लेंगे जो हम माइक्रोवेव में यूज कर सकें और उसमें ये सारी मूंगफली को हम अच्छे से फैला लेंगे। इस टाइम ये आपस में चिपक जाती हैं, बट जैसे ये ड्राई हो जाएंगी ये अलग अलग हो जाती हैं। इस तरह हम इन्हें पूरा फैला देंगे और इसे हम 4 मिनट के लिए माइक्रोवेव करेंगे।
ये देखिए 4 to 5 मिनट में ये इस तरह क्रिस्प हो गई हैं, बट ये वन साइडेड अच्छे से क्रिस्प होनी है, तो हम चाहते हैं कि नीचे वाली साइड भी उतनी ही क्रिस्प हो जाए। तो हम इसे अच्छे से अलग अलग कर लेंगे और इसे फ्लिप कर लेंगे। आप इस टाइम चाहें तो थोड़ा सा ऑयल और डाल सकते हैं, या विदाउट ऑयल भी आराम से क्रिस्प हो जाएंगी। वो आपकी चॉइस के ऊपर है कि आप ऑयल ऐड करना चाहते हैं या नहीं। और दोबारा से इसे हम सिर्फ 2 मिनट्स के लिए रखेंगे। और अभी देखिए हमारी पीनट्स बिल्कुल क्रिस्प हो चुके हैं, काफी अच्छे से कुक हो चुके हैं अंदर से। इस टाइम आप चाहें तो हल्का सा सॉल्ट या चाट मसाला ऐड कर सकते हैं। ऑलरेडी इसमें सारा टेस्ट है, तो आप स्किप भी कर सकते हैं उस स्टेप को, बट मैंने थोड़ा सा चाट मसाला इसमें डाला है। साथ ही जो नमकीन आपस में चिपक गई है उन्हें अलग अलग कर लिया है। और अब ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। जब ये गर्म होती है तो ये थोड़ी सॉफ्ट लगती हैं खाने में, बट जैसे जैसे ठंडी होती जाती है इसकी क्रिस्पीनेस और बढ़ती चली जाती है। तो इस तरह ये मसाला पीनट्स रेडी हैं, बिल्कुल फ्रेश और होममेड। तो आप ये ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट जो रेसिपी है वो हम ढोकला बनाएंगे, और ढोकला भी हम माइक्रोवेव में बनाएंगे। ढोकला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बेसन लिया है 1 कप, साथ ही थोड़ी सी सूजी इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून, और इसे मिक्स कर देंगे। थोड़ी सी टर्मरिक 1 पिंच, चिली डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई। टर्मरिक हम बहुत ज्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि ये कलर फिर रेड कर देती है इसका। साथ ही इसमें 1 टेबलस्पून हमने शुगर पाउडर डालना है। मेरे पास ब्राउन शुगर थी तो मैं वो डाल रही हूँ। इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब इसमें हम नमक डालेंगे थोड़ा सा 1/4 टीस्पून, और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हमने थिक कर्ड लिया है 1/2 कप, उसे इसमें ऐड कर देंगे और मिक्स करेंगे। अगर आप छाछ का यूज कर रहे हैं तो आप पूरा बैटर छाछ के साथ ही बना सकते हैं। जितना ये दही के साथ बना उतना दही, और फिर उसके बाद हमने पानी ऐड किया है इसमें थोड़ा थोड़ा। पानी को एक साथ नहीं डालें, अदरवाइज इसमें लम्स आ जाएंगे। तो थोड़ा थोड़ा जितनी रिक्वायरमेंट लगे उतना पानी ऐड करेंगे। और इसको थोड़ा सा स्मूथ करने के लिए हम विस्क का यूज करेंगे ताकि ये स्मूथ भी हो जाए और फ्लफी भी। अगर थोड़े से पानी की और जरूरत लग रही है तो पानी हम ऐड करेंगे इसमें। और इसका इस तरह का बैटर हमें बनाना है। इसमें हम जिंजर भी डाल सकते हैं क्रश करके, तो यहाँ पे मैं ग्रेट कर रही हूँ जिंजर को। इसका भी बहुत अच्छा फ्लेवर इसमें आता है, तो आप अगर पसंद करते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं। आप चाहे तो चिली और जिंजर का पेस्ट भी बना के डाल सकते हैं इसमें। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसे 10 से 15 मिनट के लिए हम रेस्ट करने रखेंगे। और अब जिस भी डिश में आप बना रहे हैं इसे, उसको अच्छे से ऑयल से कोट कर लेंगे। मैं यहाँ पर एक ग्लास की जो डिस्क है उसमें बना रही हूँ। इसमें ये बहुत इजी हो जाता है बनाना, और इजीली ये इससे डिमोल्ड भी हो जाता है। तो अब इस मिक्सचर को एक बार दोबारा से अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि ये फ्लफी हो जाए, लाइट वेट हो जाए। अब मैंने यहाँ पे इनो लिया है 1/2 पैकेट, उसमें हल्का सा हम पानी ऐड करेंगे और इसको बैटर में अच्छे से मिक्स कर देंगे। बहुत तेज हमने नहीं इसको चलाना है, जस्ट इसको मिक्स करना है। अभी बैटर में मिक्स हो गया है और जो हमारा बैटर है वो काफी फ्लफी हो गया है, तो उसको ट्रांसफर कर देंगे। ये देखिए इस तरह। आप इसे इस तरह भी बेक कर सकते हैं। मैं यहाँ इसे क्लीन रैप से कवर करके बेक करूंगी ताकि जो मॉइस्चर है वो इसमें इंटैक्ट रहे और जो ढोकला हमारा बने वो सॉफ्ट बने। तो इस तरह चारों तरफ से इसे कवर कर लेंगे और अब इसे माइक्रोवेव करेंगे 5 मिनट के लिए। आप इसे बीच में चेक कर सकते हैं 5 मिनट के बाद। अगर ये बन गया है तो ठीक, नहीं तो आप फिर से 2 मिनट के लिए और लगा सकते हैं।
जब तक कि आपका ढोकला रेडी नहीं हो जाता, क्योंकि टेम्परेचर माइक्रोवेव टू माइक्रोवेव वेरी करता है। जब तक कि ठंडा हो रहा है तब तक हम टेम्परिंग रेडी करेंगे। हमने राई ली है यहाँ पे, साथ ही करी पत्ता, चिली, थोड़ा सा नारियल, और ये मैंने 1 कप पानी लिया है जिसमें मैंने 2 टेबल स्पून लेमन जूस डाला है, साथ ही थोड़ा सा ब्राउन शुगर जो मेरे पास पाउडर था। अब ऑयल को हीट अप करेंगे। जैसे तेल गर्म हो जाता है गैस बंद करके उसमें राई डालेंगे, चिलीज डाल देंगे, साथ में करी पत्ता। यहाँ पर गैस बंद करना इसलिए जरूरी है क्योंकि ये चिली और करी पत्ता बहुत तेज छिटकता है। और अब जो हमने वो पानी के साथ मिक्सचर बनाया है लेमन जूस और शुगर का, उसे इसमें ऐड कर देंगे। और अब चाहे तो आप गैस ऑन कर सकते हैं हल्का सा बॉईल करने के लिए इसे। इस तरह ये टेम्परिंग हमारी रेडी है, गैस ऑफ कर देंगे। ढोकला भी हमारा रेडी हो गया है। इसे हम इस तरह प्लेट में फ्लिप कर लेंगे। ये ग्लास कंटेनर में है तो ये बहुत इजीली इससे स्लाइड हो जाता है, कोई भी मुश्किल नहीं होती। और इसे दोबारा से फ्लिप करके ऊपर वाली साइड ले आएंगे। ये देखिए इस तरह, ये देखिए काफी सॉफ्ट ढोकला बना है। तो हमारी टेम्परिंग भी रेडी है, तो इसके ऊपर हम टेम्परिंग कर देंगे। ये काफी स्पॉन्जी है तो ये सारा जो मिक्सचर है उससे सोक कर लेगा। ये आधा जो टेम्परिंग है हमने रख दी है, इसे हम कट कर लेंगे, फिर उसके ऊपर और डालेंगे ताकि अंदर भी अच्छे से सोक हो जाए इसकी टेम्परिंग। क्योंकि ढोकला जितना स्पॉन्जी है उतना ही मॉइस्ट बने तो ये अच्छा लगता है, अदरवाइज काफी सूखा सूखा बेसन का टेस्ट आता है अगर आप इससे टेम्परिंग अच्छी नहीं करते हैं। तो जो ये लिक्विड है इसको बहुत ही स्पॉन्जी और सॉफ्ट बना देता है, जो खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो बाकी का जितना भी हमारे पास टेम्परिंग है वो इसके ऊपर हम डाल देंगे और 10-15 मिनट के लिए इसे रखेंगे। तो आप देखेंगे कि ये सारा जो लिक्विड है वो ये अब्सॉर्ब कर चुका होता है। साथ ही नारियल है, उसे मैंने ग्रेट कर लिया है, उसे भी इसके ऊपर डाल देंगे। ये देखिए इस तरह, और इसे थोड़ी देर रख के आप सर्व करें तो ये सारे जो लिक्विड है ये एब्जॉर्ब कर चुका होगा और ये और भी सॉफ्ट हो जाएगा। मैं इसे सर्व कर रही हूँ प्लेट में। ये देखिए काफी स्पॉन्जी और सॉफ्ट ढोकला बना है। आप इसे कभी भी रेडी कर सकते हैं टी टाइम में, और बहुत ही आसान है, बहुत ही कम टाइम इसमें लगता है। नेक्स्ट जो रेसिपी है वो बहुत ही सिंपल है। इस तरह के चिप्स हम मार्केट से लेके आते हैं, पोटैटो चिप्स हो गए, पापड़ हो गए। इन्हें हम माइक्रोवेव में बहुत ही आसानी से विदाउट ऑयल कुक कर सकते हैं। जनरली हम इन्हें डीप फ्राई करते हैं ऑयल में और वो काफी अनहेल्दी हो जाते हैं। तो हम इसे इस तरह प्लेट में या फिर जो माइक्रोवेव का जो ग्लास होता है उसके ऊपर रख सकते हैं। और इसे मैंने 4 मिनट के लिए माइक्रोवेव कर रही हूँ। ये देखिए 4 मिनट में ही ये कितने अच्छे और क्रिस्प हो गए हैं और काफी अच्छे फूल गए हैं। और इन्हें हम निकाल लेंगे। इसे आप किसी भी सालसा के साथ सर्व कीजिए, ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। किसी भी तरह के चिप्स, मैंने ये एक तरह का आपको दिखाया है, इसकी जगह आप पापड़ कर सकते हैं। तरह तरह के जो पापड़ आते हैं वो आप इस तरह माइक्रोवेव कर सकते हैं और बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही हेल्दी स्नैक्स ये रेडी हो जाता है टी टाइम के लिए। आप सालसा रेडी कर सकते हैं, अगर आप हमस रेडी है तो वो आप यूज कर सकते हैं। चना चाट बना सकते हैं, उसे पापड़ के अंदर सर्व कर सकते हैं। तो इस तरह के कई ऑप्शन हैं जो आप माइक्रोवेव में बहुत इजीली रेडी कर सकते हैं और ये बहुत ही हेल्दी हैं क्योंकि बहुत ही कम ऑयल है इनमें। होप आपको ये रेसिपीज मेरी पसंद आई हो। अपना फीडबैक जरूर